हे मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त पुष्पेंद्र और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल पीकू क्लासेस। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं सिखाने वाला हूं आप सभी को ऐसे वर्ड्स जिनमें ए की साउंड निकलती है, यानी ए जो है वो है वॉवेल, और इसकी साउंड वाले वर्ड्स सीखेंगे पढ़ना। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। पहला वर्ड है जैम, JAM, जैम। TAG, टैग, टैग। VAN, वैन। BAT, बैट, बैट। DAD, डैड। BAG, बैग। PAN, पैन। MAT, मैट। CAP, कैप। PAD, पैड। FAN, फैन। FAT, फैट। अब हम कुछ और 8 साउंड वर्ड सीखेंगे। AD, एड। DAD, डैड। LAD, लैड। MAD, मैड। PAD, पैड। BAG, बैग। RAG, रैग। SAG, सैग। TAG, टैग। WAG, वैग। BAN, बैन। CAN, कैन। FAN, फैन। MAN, मैन। PAN, पैन। CAP, कैप। GAP, गैप। LAP, लैप। MAP, मैप। TAP, टैप। BAT, बैट। CAT, कैट। FAT, फैट। HAT, हैट। MAT, मैट। MAD, मैड। LAD, लैड। BAN, बैन। LAP, लैप। GAP, गैप। LACK, लैक। CHAT, चैट। VAT, वैट। SLAP, स्लैप। DAM, डैम। DASH, डैश। CASH, कैश। आई होप गाइस आप सभी ने वॉवेल ए साउंड वाले वर्ड्स को पढ़ना, उसका प्रोनाउंसिएशन करना सीख लिया होगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में साउंड ऑफ वॉवेल ई के साथ। तब तक के लिए टिल देन टेक केयर, बाय बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।